जो ऐसे फोन मंगाइयो, जब तुम वाले फोन को लोगे और जब उसमें रेड अलार्म बजेगा तो समझ जाइयो ये खतरनाक है, उसमें वायरस है। वायरस का मतलब है जब उसे हम देखते हैं हमारी आंखें कमजोर होती हैं। और जो ये वाला फोन है जब उसमें ब्लू ब्लू हमेशा रहता है तो समझ जाइयो ये अच्छा फोन है। तुम जब देखोगे तो तुम्हारी आंखें कमजोर नहीं हो सकती। धन्यवाद।